माशाल्लाह गोल्डन गोल्डन ज़मीन पे होनी है सारी जी। गोल्डन गोल्डन मतलब के सुनहरी सोना उगलती हुई साड़ी ज़मीन जी। नहरी इलाका है ते तकरीबन मौसम ख़राब है, इसी वजह नाल फिलहाल देर सवेर पे होनी नहीं तो बिल्कुल माल रेडी है। इधर देखो जी माजिद बाबू रनी माशाल्लाह सऊदी बैठे ने, आप पता नहीं तो आ के हाथ होने तक लाए हुए ने। असद बाबू रनी पट्टी जी 18 अप्रैल। ये जाको तो आखने ना कि साढ़ा व्लॉग बना, अज इन्होंने बनाने हैं। हाँ ये वकार उस्ताद जी नाल। हाँ उस्ताद वकार माशाल्लाह स्वाब करना है जी। ते बहुत चंगा रखवाल है जी। हाँ मधुर बाबू नाल जगोर ये मेरा स्टूडेंट भी है माशाल्लाह। मधुर बाबू ने तूते नाल माशाल्लाह ले लान पर बहुत वड्डियां मिठियां ते ये भी एक सदका जारी है। माँ के पता है ना ले लो असें बरतिया चाहिए तूते नाल पलंग ना रहते तूत साढ़े घर है ते माशाल्लाह ये फरहान होरी बिन ते ये साढ़े गिराए ना माशाल्लाह बदल वाला मौसम बने है। रंजेब जी का कहना टाल पता नहीं किधर चले गए जाकुत ते ले ला तुसी चेक करो इतनी मिठियां ना जी। तो समय किस तरह दसा काश तो समय चेक करा सका ले ला कितनी मिठियां माशाल्लाह कसमें। ये मसदे को ना बैठो ते ये उन्होंने लुकाठन बूटा इंतहाई मिठिया लुकाठन माशाल्लाह। ये भी कच्चिया कच्चिया भी मिठियां। बाकी साढ़े गिराइयां जमीन सुनहरी सुनहरी हुई सारिया, कोई तड़े पहले ये हिसाबी हिसाबी होनी है ते हुन सुनहरी सुनहरी हो गई माशाल्लाह। बूरी भी पट्टी खलते हैं कणक वेखने आया है ते रहने वेचने पट्टी ने बेच ले तो रात लावा करना लावा। मौसम भी खराब है तो वेचने बारिश ना होवे एक दो दिन तो ठीक है, ना हुई तो फिर कपसा से इंशाल्लाह। अबूरी भी पिछले टाइम पास करने से आ रहे ने बाहर हवा शवा थे।